हेलो एवरीवन, वेलकम टू क्विक सपोर्ट ओडिया यूट्यूब चैनल। आई होप आपण मैंने समस्ते बहुत ही भलर थे। फाइनाली रेलवे विभाग में आसला बहुत बड़ चाकरी जो दरमा रोचे 20,000 टंका और कि योग्यता रोचे 10 +2 और +3 समस्त ए अप्लाई करेंगे। आवेदन कथा जदि आम देखा ताले संपूर्ण मागणा रही बिल्कुल फ्री रे ही अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने कौन प्रकार एप्लिकेशन चार्जेस लगे ना। देखो सबुठ इम्पोर्टाट कथा जदि आम देखा ताले एथिरे कि कौन प्रकार लिखित परीक्षा हे ना आपंकर रिटन एग्जाम हे ना। सीधा आपंकर साक्षात्कार सीधा आपंकर इंटरव्यू मध्यम ही आपको चाकरी मिल जाव। जदि फ्रेंड्स एथिरे कि चाकरी करने इंटरेस्टेड अच्छा वीडियो को प्रथम शेष पर्यटन देखूँ। आ चैनल जब नुआ अच्छा चैनल को सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन को दबाई दिंतु जहाँफल आगू जहाँ भी वीडियो आसो सर्वप्रथम ये चैनल देखापी पाइपर। सो फ्रेंड्स देखो ऑर्गेनाइजेशन नेम रोची ईस्ट कोस्ट रेलवे भुवनेश्वर तरफ आसी। तो ये कि क्यों मैंने अप्लाई करेंगे हु कैन अप्लाई। देखो ऑल ओडिशा सब कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। जेंडर बोथ मेल एंड फीमेल कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। उभय पुरुष हूँ कि महिला हूँ समस्त ए आवेदन करेंगे। देखो ये जॉब टाइप आपंकर गवर्नमेंट जॉब रो प्लेस ऑफ पोस्टिंग रोडिशा ठीक अच्छे। तो ये किसी आपंकर डिटेल्स रोचे। देखो पोस्ट नेम कथा जदि आम देखा ताले पोस्ट ग्रेजुएट टीचर जोटा कि आपंकर पीजीटी रोचे, ट्रेन ग्रेजुएट टीचर टीजीटी, प्राइमरी स्कूल टीचर पीएचटी, आर्ट एंड क्राफ्ट टीचर, लाइब्रेरियन एंड लैब अटेंडेंट भाई आपंकर पोस्टर की वैकेंसी रोची। नेक्स्ट देखो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कौन रहिबो फ्रेंड्स ना। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन द कैंडिडेट मस्ट पास 10th +2 +3 सीटी बीएड। तो ये समस्ते कि पास होता दरकार मैं ये क्वालिफिकेशन आपंकर रही इलिजिबल हो पारे। एज लिमिट कथा जदि आम देखा ताले 18 ରୁ 65 वर्ष एज हो। सैलरी 15,000 ରୁ 30,000 भितर आपंकर कि सैलरी रही। तो नेक्स्ट देखो सिलेक्शन प्रोसेस फ्रेंड्स। सिलेक्शन आपंकर इंटरव्यू हम तापर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हम। हाउ टू अप्लाई केमी अप्लाई करेंगे देखो ऑनलाइन माध्यम अप्लाई करने पड़ो जोटा कि मेल माध्यम ही आपको अप्लाई करने पड़ो। एप्लिकेशन चार्जेस एप्लिकेशन फी पूरा फ्री रही पूरा मागणा रही। तो मागणार ही ये अप्लाई करेंगे। नेक्स्ट देखो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स कौन सब डॉक्यूमेंट दरकार है। प्रथम तो एप्लिकेशन फॉर्म दरकार है, देन कम्युनिटी सर्टिफिकेट, देन आपंकर एजुकेशनल सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जब अच्छे से देपारे, आइडेंटिटी प्रूफ आधार भोटर पैन जेकोसी गोटे आईडी प्रूफ को देपारे, कैरेक्टर सर्टिफिकेट को देवाई पड़ो, एनओसी फ्रॉम एम्प्लॉयर इफ एम्प्लॉयड जदि आप कौन जगह एम्प्लॉय अच्छा देन सेटाकर कि एनओसी के आपंकर क्लीयरेंस को ये आपको देवाई पड़ो। तो ये किसी आपंकर डिटेल्स रोचे तो आपने चाहिए गुड़ी चेकआउट करेंगे। सो फ्रेंड्स आपने देखिपे यहाँ हूँ ऑफिशियल नोटिफिकेशन जोटा कि आसी ईस्ट कोस्ट रेलवे तरफ जारी कर। तो ये कि लोकेशन देखिपे फ्रेंड्स। तो ये कि देखिपे आपंकर लोकेशन दिखाई। देखो ये कि रोचे आपंकर जोटा कि खोर्धा रोड रोची जटणी रोचे ठीक अच्छे। तो ये आपंकर रोचे देखो वाल्क इन इंटरव्यू फॉर द एंगेजमेंट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट बेसिस मिस्ड हायर सेकेंडरी स्कूल खोर्धा रोड रे जो रही। तो से कि आपंकर विभिन्न प्रकार पोस्ट की वैकेंसी रोचे। देखो कि कौन के पोस्ट वैकेंसी रोचे, सैलरी कौन पूरा डिटेल्स एटार दिखाई। देखो प्राइमरी स्कूल टीचर दिखाई। तो आपंकर एज लिमिट केते सेगुड़ी दिखाई। देन आपंकर ये क्वालिफिकेशन कौन रते पोस्ट वैकेंसी रोचे ये पूरा डिटेल्स दिखाई ठीक अच्छे। तो ये आपने चेकआउट करेंगे। देखो आपंकर इंटरव्यू वेन्यू इंटरव्यू कौ जगह हम इंटरव्यू आपंकर हम मिक्सड हायर सेकेंडरी स्कूल जटणी नियर रेलवे स्टेशन। टाइम आपंकर 9:30 AM रिपोर्टिंग टाइम रो। तो ये आपंकर सब रोचे। तो ये टर्म्स एंड कंडीशन कि दिखाई। तो युड़िक चाहिए आपने चेकआउट करेंगे ठीक अच्छे। टर्म्स एंड कंडीशन दिखाई 18 ରୁ 65 वर्ष भितर आपंकर बयस हो। देन आपंकर अदर अदर टर्म्स एंड कंडीशन दिखाई। तो आपको चेकआउट करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिपे यहाँ हूँ एप्लिकेशन फॉर्म। यही फॉर्म टी आपको फिलअप करने पड़ो। एप्लिकेशन फॉर्म टी फिलअप करके आपंकर जो येटा रोचे आपंकर जो मेल आईडी रोचे सेटा कि रही। तो सेटा आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में देदेवी। आपने टेलीग्राम चैनल ये जो एप्लिकेशन फॉर्म आ जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन सब पाइपर ठीक अच्छे। ये कि अटैच होगी आपने डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड कर सारापर आपने पाइबे। तापर जो मेल आईडी रही है कि सब डॉक्यूमेंट को अटैच करेंगे। सब डॉक्यूमेंट को अटैच करके पीडीएफ करके आपको पठाइबा पड़ो। तो ये आपने फॉर्म टी फिलअप करदे। फिलअप करके प्रिंट आउट
स्कान हेबे तापर सब एटा फिलअप करेंगे हाथ में फिलअप करेंगे लेखिकी फिलअप कर सारापर से आपण मोबाइल जो पीडीएफ स्कानर रही से सब स्कान करदे स्कान करदे गोटे माने मर्ज कर गोटे पीडीएफ करेंगे गोटे पीडीएफ करके जो मेल आईडी रही से आपको पठाइबा पड़ो। सो फ्रेंड्स ये भाव में कि छोटिया जॉब इनफॉरमेशन टी आज आशा करुँची भिडियोटी आपको निश्चय हेल्पफुल लगी जदि भिडियोटी हेल्पफुल लगी भिडियोटी को लाइक करेंगे चैनल नुआ थे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और पाखे बेल आइकन को दबाई देवे आगु जहाँ भी वीडियो अच्छे चैनल देखा पाई पारे। थैंक यू वाचिंग फॉर दिस वीडियो।